All right, so we'll start with numericals today. First, unsolved numerical. What is the resistance of one of the rails of a railway track, 20 km long, at 20 degrees Celsius? The cross-section area of rail is 25 centimeters square, and the rail is made up of steel having resistivity at 20 degrees as 6×10⁻¹ ohm meter. So, आपको given parameters में you have been said length 20 kilometer. 20 kilometer मतलब 20×10³ meter होता है. Then आपको area of cross section दिया है 25 centimeter square, which is 25×10⁻⁴ meter square. Resistivity आपको दी है 6×10⁻¹ ohm meter, right? And you are supposed to find out resistance. And you already know what is the formula for this. And I told you ki even though this is not part of your syllabus for this year, but I'm going to take it because aapko har ek competitive exam mein, even in CET, you will also need this. So ye pata hona chahiye. So formula, you should know that resistance is rho L by A. Ye humne already kiya tha. So it is very simple. R equal to rho. Rho is 6×10⁻¹. Length is 20×10³ upon area is 25×10⁻¹, right? So it's simple, 4/5, so 24, or 1/5 is 0.2, right? Or a 10⁻¹ plus 3 is minus 5, or upar jaake plus karoga to minus 1, so 10⁻¹ bachega. So yeah, 24×0.2 is 4.8, into minus 1, 10⁻¹ is 0.48 ohm. ये आगे आपका आंसर करेक्ट. सिंपल सा क्वेश्चन था. और इवन दो एज आई टोल्ड यू इट्स नॉट इन योर सिलेबस फॉर दिस ईयर, बट यू शुड नो सच बेसिक थिंग्स. ओके, टेम्परेचर का यहाँ पे कोई रिलेशन नहीं है क्योंकि रेजिस्टिविटी 20 डिग्री पे है और रेलवे ट्रैक भी 20 डिग्री पे है. तो अगर ऐसा बोला होता कि रेजिस्टिविटी 10 डिग्री पे कैलकुलेटेड है और रेलवे ट्रैक का टेम्परेचर 20 डिग्री है, तो फिर आपको रेजिस्टिविटी 20 डिग्री पे कैलकुलेट करनी पड़ती यूजिंग दैट फॉर्मूला, रो इज इक्वल टू रो 01 प्लस अल्फा डेल्टा टी, राइट? बट सिंस बोथ ऑफ दीज आर एट द सेम टेम्परेचर, दैट्स व्हाई वी नीड नॉट टू वरी इन दिस केस, राइट? तो रेजिस्टिविटी भी 20 डिग्री पे ही कैलकुलेट था, इसलिए कोई इशू नहीं है, राइट? गुड. देन नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2. अ बैटरी आफ्टर अ लॉन्ग यूज हैज एन ईएमएफ ऑफ 24 वोल्ट and an internal resistance of 380 ohm. Calculate the maximum current drawn from the battery. Can this battery drive starting motor of car? Can this battery drive starting motor of a car? Okay, ठीक है, वो देखते हैं हम क्या है, वो क्या पूछना चाहते हैं. We'll see. सबसे पहले तो व्हाट इज गिवन टू अस, वी हैव बीन गिवन ईएमएफ दैट इज 24 वोल्ट, वी हैव बीन गिवन इंटरनल रेजिस्टेंस आर 380 ओम, यू आर सपोज्ड टू फाइंड आउट मैक्सिमम करंट. तो मैक्सिमम करंट आई मैक्स, दिस इज इजी क्योंकि ईएमएफ बाय आर इज मैक्सिमम करंट. So IMAX is just EMF by R. That's it. Okay. Then you can simply
फाइंड आउट व्हाट इज द मैक्सिमम करंट इन दिस केस. तो Imax इज गोइंग टू बी E is 24/380. तो ये आप इसे सॉल्व कर सकते हो 24/38 into 10^-1. तो ये 12 by 19 करना पड़ेगा आपको. 12/20 is 6/10.6. तो 0.6 के आसपास आएगा तो है आंसर. तो इट इज 0.068 आफ्टर एवरीथिंग. तो 10^-1 एडजस्ट करने के बाद इतना मैक्सिमम करंट है. कैन दिस बैटरी ड्राइव स्टार्टिंग मोटर ऑफ अ कार. वो जो आप गाड़ी को सेल मारते हो राइट, तो ये बैटरी क्या हम लोग यूज कर सकेंगे? तो आंसर इज नो. व्हाई नो? बिकॉज देन यू हैव टू सी व्हाट इज द मिनिमम करंट व्हिच इज रिक्वायर्ड टू स्टार्ट दैट कार. तो वो खुद ऐसे असाइनमेंट चेक करो. कोई भी कार ले लो, टेक एनी कार. डेफिनेटली करंट शुड बी इन सम एम्पियर्स एंड नॉट इन 0.068 एम्पियर. तो दैट इज एन असाइनमेंट. तो चेक कर लो हाउ मच करंट इज रिक्वायर्ड टू स्टार्ट ड्राइविंग मोटर ऑफ अ कार. तो कर सकते हो. नेक्स्ट क्वेश्चन. A battery of EMF 12 volt and internal resistance 3 ohm is connected to a resistor. If the current in the circuit is 0.5 ampere, calculate resistance of resistor, calculate terminal voltage of the battery when the circuit is closed. So in the given quantities, you have been given EMF of the source, internal resistance small r is 3 ohm, current in the circuit is 0.5 ampere, and you are supposed to find out resistance of the resistor, matlab r, and you are supposed to find out terminal voltage, so V basically. So this is all you are supposed to find out. Ab, let us put down formulas first. If you remember, अगर नहीं आ रहे तो याद दिला देता हूं मैं. जब हमने एक्सटर्नल रेजिस्टेंस R को एक सेल कनेक्ट किया था, सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल R था, EMF E था, this was capital R, current was I. तो you remember, हमारे पास V is equal to E minus IR आता है, right? और ये जो V होता है, ये होता है I capital R. E माइनस आई आर. तो ये R आपको मिलेगा E माइनस आई आर बाय आई, राइट? तो सिंपल सा फॉर्मूला था. हमको ये चाहिए क्योंकि हमको रेजिस्टेंस निकालने के लिए बोला है. तो यू नीड दिस, राइट? एंड यू नीड V. V तो टर्मिनल तो I इंटू आर ही आएगा ना. हाँ, तो I इंटू आर आएगा. तो पहले R फाइंड कर लोगे, फिर उसको I से मल्टीप्लाई करोगी. That's it. So in the second case, you just need V equal to IR. Right. So current आपको दिया है यहाँ पे. तो first R equal to EMF, और EMF जो है denote by capital or small doesn't matter. 12 - 0.5. Resistance, internal resistance आपको 3 ohm बोला ही है. अपॉन करंट वापस से 0.5 है, या फिर अगर आपको सिंप्लीफाई करना है तो यू कैन सिंप्लीफाई दिस, आपके ऊपर है. तो 5 × 3 = 15, 1.5 में से 12 में से 1.5 गया तो अपॉन 0.5 पॉइंट पर हटा दो, 1 = 21 जा, राइट? तो 21 ओहम is the resistance of that external resistance जो है वो, मतलब external conductor का resistance है. V equal to IR, I 0.5, R 21. तो 10.5 is terminal potential difference, terminal voltage. हो गया सॉल्व.
वेरी सिंपल. नेक्स्ट क्वेश्चन, द मैग्नीट्यूड ऑफ करंट डेंसिटी इन अ कॉपर वायर इज 500 एम्पियर पर सेंटीमीटर स्क्वायर. इफ द नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स पर सेंटीमीटर क्यूब ऑफ कॉपर इज 8.47 into 10 power 22. Calculate the drift velocity of electrons through the copper wire. Charge on electron is 1.6 into 10 power minus 19. So given, आपको दिया है current density J, which is 500 ampere per centimeter square. So you can solve it in two different ways, but I want you to do it in SI units only. क्योंकि हम SI unit में रखेंगे तो गलत होने के chances कम है. तो सेंटीमीटर से मीटर स्क्वायर में जाना पड़ेगा. 10 पावर माइनस 4 होता है मीटर स्क्वायर में, करेक्ट. ऊपर 500 मतलब 500 10 पावर 2 है, नीचे 10 पावर माइनस 4 है. माइनस 4 ऊपर जाएगा प्लस होगा, तो 5 × 10^6 एम्पियर पर मीटर स्क्वायर इज करंट डेंसिटी. एंड नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पर मीटर क्यूब, तो आपको नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पर मीटर क्यूब दिया हुआ है. कॉल इट एज स्मॉल एन, कैपिटल एन आपके ऊपर है. वो 8.47 × 10^22 पर सेंटीमीटर क्यूब. इसको मीटर क्यूब में कन्वर्ट करेंगे, 10^-6 आएगा ये, ऊपर जाके प्लस 6 होगा, मतलब ये आएगा 8.47 × 10^28 पर मीटर क्यूब. फिर आपको चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन दिया हुआ है 1.6 × 10^-19 कूलम. आपको फाइंड करने के लिए बोला है ड्रिफ्ट वेलोसिटी वी डी. अगर आपको फॉर्मूला याद है वी डी का, तो इन टर्म्स ऑफ जे आई मीन, तो यू शुड नो, आपको याद होना चाहिए ड्रिफ्ट वेलोसिटी इन टर्म्स ऑफ जे. ये आया था जे अपॉन एन ई, आई अपॉन एन ई इनटू ए. ड्रिफ्ट वेलोसिटी वी डी वॉज आई अपॉन एन ए ई. जिसको याद नहीं है मैं याद दिला देता हूं, ये याद होना चाहिए. दिस इज व्हाट यू शुड ऑलवेज रिमेम्बर. सी हियर, ड्रिफ्ट वेलोसिटी इज जे अपॉन एन ई या फिर I अपॉन एन ए. तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए. ओके, तो J अपॉन एन ई ये फॉर्मूला है. तो इट इज सिंपल, फॉर्मूला पता है तो सॉल्यूशन इज नथिंग. J की वैल्यू है 5 × 10^6, N की वैल्यू है 8.47 × 10^28, E की वैल्यू है 1.6 × 10^-19. माइनस 19 प्लस 28 इज प्लस 9, प्लस 9 ऊपर गया तो माइनस 9, 10^-3. नीचे है 5, 8.47 × 1.6. वैसे 1/16 अगर आपको पता होगा तो हो सकता है. 1/4 इज 0.25, 1/8 इज 0.125, 1/16 इज 0.0625. तो इसको आप एडजस्ट कर सकते हो, या फिर आई वुड सजेस्ट यू डायरेक्टली इन दोनों को मल्टीप्लाई करके रेसिप्रोकल ले लो, दैट इज बेटर थिंग टू डू. तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करके रेसिप्रोकल लेते हैं हम, तो व्हाट वी विल गेट इज, लेट्स सी व्हाट वी गेट इज, जस्ट अ मिनट. तो 8.47 × 1.6 इसका रेसिप्रोकल 0.0737 × 5 0.3689. तो ये आएगा आपका 0.3689 × 10^-3, मतलब 3.689 × 10^-4 मीटर पर सेकेंड आ गया आपका ड्रिफ्ट वेलोसिटी का फाइनल वैल्यू.
राइट, तो दिस इज सो सो सिंपल, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, प्रोवाइडेड यू रिमेम्बर फॉर्मूलास, राइट। एंड आई एम टेलिंग यू अगेन, आई कुड हैव स्किप्ड इट, टाइम बच जाता, लेकिन टाइम बचाना इज नॉट आर एम, दिस इज नॉट पार्ट ऑफ सिलेबस फॉर दिस ईयर, बट वी शुड डू सच क्वेश्चंस। थ्री रजिस्टर्स 10, 20, 30 ओम आर कनेक्टेड इन सीरीज, फाइंड द इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस ऑफ सीरीज इन कॉम्बिनेशन। व्हेन दिस सीरीज कॉम्बिनेशन इज कनेक्टेड टू 12 वोल्ट सप्लाई बाय निगलेक्टिंग द वैल्यू ऑफ इंटरनल रेजिस्टेंस ऑब्टेन द पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस ईच रेजिस्टर। तो आपको तीन रेजिस्टेंस दिए हुए हैं, R1 की वैल्यू दी है 10 ओम, R2 की वैल्यू है 20 ओम, R3 की वैल्यू है 30 ओम। आपको फाइंड करने के लिए बोला है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस इन सीरीज, देन आपको बोला है कि व्हाट विल बी द पोटेंशियल ड्रॉप अक्रॉस फर्स्ट रजिस्टर, अक्रॉस सेकेंड रजिस्टर, अक्रॉस थर्ड रजिस्टर। तो फॉर्मूलाज आर वेरी वेरी सिंपल, फॉर्मूलाज आर वेरी सिंपल। पहला, तो आपको सीरीज में जब रेजिस्टेंस लगाते हो, व्हेन यू कनेक्ट थ्री रेजिस्टेंस इन सीरीज, यू जस्ट ऐड देम टू गेट इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। पैरेलल के लिए 1/R1 + 1/R2 + 1/R3, गुड। एंड यू शुड नो इन सेकेंड केस, यू शुड जस्ट फाइंड आउट आई, फिर आई मिल गया तो V1 = IR1, V2 = IR2, तो इन शॉर्ट वी विल बी यूजिंग V = IR फॉर्मूला, गुड। सो पहला तो इजी है, बिकॉज इन द फर्स्ट केस यू आर जस्ट फाइंडिंग आउट RS, विच इज जस्ट एडिशन। 10 + 20 + 30 = 60, 10 + 20 + 30 दैट इज 60 ओम रेजिस्टेंस। वोल्टेज वी कितना दिया है हमको, 12 वोल्ट। फिर हम बोलेंगे कि ओके, मतलब मैं तीन रेजिस्टेंस हटा के सिंगल रेजिस्टेंस लिख सकता हूँ RS, और उसके अक्रॉस मैंने कनेक्ट किया है 12 वोल्ट का सप्लाई, मतलब करंट मिल जाएगा। करंट कैसे मिलेगा, V = IRS, तो I = V/RS। जिनको नहीं समझ में आ रहा है, मैं डायग्राम ड्रॉ कर रहा हूँ। ऐसा है कि पहले हमारे पास तीन रेजिस्टेंस थे सीरीज में, R1, R2, R3, इसको हमने एक 12 वोल्ट का सप्लाई कनेक्ट किया है V, प्लस माइनस करंट फ्लो होगा I। आपको पता है इसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप होगा V1, इसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप होगा V2, और इसके अक्रॉस पोटेंशियल का ड्रॉप होगा V3। तो यू हैव पोटेंशियल ड्रॉप्स V1, V2, V3 अक्रॉस ईच। मैं इसी सर्किट को सिंप्लीफाई करके वी कैन हैव एन इक्विवेलेंट सर्किट। व्हाट वी कैन डू इज, हम इसी सर्किट को सिंप्लीफाई करके तीन रेजिस्टेंस की जगह पे सिंगल रेजिस्टेंस लगा सकते हैं, उसको बोल सकते हैं RS, एंड स्टिल इट इज कनेक्टेड टू सप्लाई V, एंड इट विल ड्राइव करंट I। नाउ फ्रॉम ओम्स लॉ यू कैन से V = IRS, तो I = V/RS, V = 12, दिस इज 60, 1/5 = 0.2, तो 0.2 एम्पियर इज द करंट इन द सर्किट। और क्योंकि सीरीज में है, तो तीनों रेजिस्टेंसेस में सेम करंट ही पास होगा। यू ऑलरेडी नो दैट कि जब सीरीज होता है तो सीरीज कॉम्बिनेशन में हर एक कंपोनेंट से सेम करंट पास होता है, राइट। तो इसका मतलब मुझे अगर V1 निकालना है तो मैं बोलूंगा IR1, तो I 0.2 है,
आर वन कितना था 10, 10 इंटू 0.2 इज 2 वोल्ट हो गया सॉल्व। वी टू इज आई आर टू, यस 0.2 इंटू 20 दैट इज 4 वोल्ट डन। वी थ्री इज आई आर थ्री दैट इज 0.2 इंटू 30 दैट इज 6 वोल्ट खत्म। 60 ओहम टोटल रेजिस्टेंस, 246 पोटेंशियल ड्रॉप अक्रॉस ईच रेजिस्टर, और सबका सम वापस से 12 आना चाहिए, 2 + 4 + 6, क्योंकि टोटल 12 था तो वो आर वन आर टू और आर थ्री मिलकर यूज करने वाले हैं, तो टोटल एडिशन शुड बी 12। तो है गुड गुड। देन नेक्स्ट क्वेश्चन, अ करंट 4 एम्पियर फ्लोज थ्रू एन ऑटोमोबाइल हेडलाइट, हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स फ्लो थ्रू द हेडलाइट इन इन अ टाइम ऑफ 2 आवर्स। तो हाउ डू यू सॉल्व दिस क्वेश्चन? क्या बोला है? करंट आई इज गिवन टू यू, 4 एम्पियर करंट है ना। हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स फ्लो थ्रू द हेडलाइट इन 2 आवर्स। तो टाइम आपको दिया है 2 आवर्स। हाउ डू यू फाइंड आउट नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स? विच फॉर्मूला विल यू बी यूजिंग? Q by T। तो I इज इक्वल टू क्यू बाई टी, सिंपल। And as you know that total charge is number of electrons into charge on electrons upon T, right? मेरे पास अगर Q charge है तो number of electrons multiply by charge on electrons, that is total number of electrons, total charge, sorry। तो फिर हमको solve करने में कोई issue नहीं है, हमको number चाहिए, good। तो हमको मिल जाएगा N is equal to IT by E from formula। I की value 4 ampere, time कितना 2 hour, 2 hour में कितने minutes 60, उसमें कितने second 60, yes, all electrons have same charge always। फिर वो electron चाहे hydrogen atom में हो चाहे gold के atom में हो, they all have same charge, each electron has 1.6 into 10 power minus 19 coulomb, good। तो ये तो और भी इजी है, फिर कैसे मैं इसका 1.6 है ना, I don't want this point here, तो मुझे नहीं चाहिए, तो मैं हटा दूंगा और ये भी हटा देता हूँ यहाँ से, ये हो जाएगा 2016, right? क्यों? 8 2s है ना, तो नीचे 2 आएगा, 8 2s 1/2, I know, 0.5, 6 × 6, 36, 10 power 2, और ये minus 20, 22, 36 का half 18, 18 into 10 power 22, मतलब 1.8 into 10 power 23, है आंसर में, yes है। तो दिस इज हाउ यू वेर सपोज टू सॉल्व दिस क्वेश्चन, बहुत इजी था, एक्सट्रीमली सिंपल। नेक्स्ट क्वेश्चन, द हीटिंग एलिमेंट कनेक्टेड टू 230 वोल्ट draws a current of 5 ampere, determine the amount of heat dissipated in 1 hour। तो heat dissipation का formula बताना चाहिए, I square RT, excellent, good। तो you know what is the formula for heat dissipation, तो given आपको दिया है यहाँ पे V as 230 volt, current as 5 ampere, time as 1 hour, that is 16 to 60,
3600 seconds. Good. And you are supposed to find out amount of heat dissipated, matlab H. And you should know that H is nothing but I square R T. But since we don't know what is R, या तो पहले R find करो, या तो V is equal to R से R को V by I लिखो. मतलब basically ये power into T होता है. I square is power. Power is also V into I. Yes. हाँ, VIT college में जाना है ना, तो याद रखना. Yes. V square by R या फिर I square R या फिर VIT. Here dissipated is VIT. मतलब अभी याद रहेगा. क्योंकि ये याद रहा तो then you can just put V equal to IR, तो वापस से I square R बन जाएगा. या फिर I equal to V by R, V square by R बन जाएगा. तो it is simple. तो dissipated is pretty simple thing. Here dissipated is V 230. I 5 ampere. T 36 into 10 power 2. मतलब ये आ गया आपका 36 into 5. 180. 180 का 0 और इसका 0 निकाल लेता हूँ. तो 23 into 18 into 10 power 4. तो ये सॉल्व करना पड़ेगा आपको. 23 into 18. 23 into 20 is 460. उसमें से 46 माइनस करो. 460 में से 40 गए तो 420. 414 जूल. बराबर. बट यहां पे बताया है जे, ये बताया है हीट इक्विवेलेंट बोलते हैं इसको. हीट इक्विवेलेंट मतलब क्या, कि जब आपको किलो कैलोरी में लिखना है तो जे की जगह पे ये वैल्यू डालो तो कैलोरी किलो कैलोरी मिल जाएगा आपको. गुड. हाँ, मैंने 10 पावर 4 नहीं लिखा, ऑफ कोर्स मुझे लिखना है वो. तो आप जब जे की वैल्यू डालोगे 4.2, मतलब डिवाइड करोगे बेसिकली. यू शुड नो सच थिंग्स कि जे इज 4.2 जे पर केयर. तो जूल से जब कैलोरी में जाना होगा, ये दिखा ही है इन्होंने, क्या बोला है, जे इज इक्वल टू 4.2 जे पर कैल, राइट. हीट इक्विवेलेंट होता है. तो इसका मतलब बेसिकली कन्वर्जन फैक्टर दिया है. तो 1 कैलोरी इज 4.2 जूल, ऐसा बोला है इन शॉर्ट. तो 1 कैलोरी इज 4.2 जूल. 1 कैलोरी इज 4.2 जूल. 1 जूल इज 1 अपॉन 4.2 कैलोरी. तो 4.2 से डिवाइड कर देना कैलोरीज में लाने के लिए. अब ये 10 पावर 4 था, तो मैं ऐसा करूंगा, 10 पावर 4 को मैं लिखूंगा 10 इंटू 10 पावर 3. क्यों? क्योंकि 10 पावर 3 जो है ये किलो कैल हो जाएगा. आंसर किलो कैल में दिया हुआ है, तो ये किलो कैल हो जाएगा. और ये 4.2 का 42 कर दिया, 10 पावर माइनस 1 बराबर, और माइनस में ऊपर गया तो 4414/42 9.85 वो दिया ही ऊपर. तो दिस इज व्हाट यू शुड बी गेटिंग, 985.8 के कैल आ गया आपका आंसर. तो डन. दिस इज हाउ यू वेर सपोज टू सॉल्व दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. ओके, तो नाउ वी आर मूविंग टुवर्ड्स MCQs. Did we miss something? Yes. We missed 2 questions. तो पहले मैं वो 2 question लूंगा. Okay, so MCQs we will do if there is time. Otherwise, they will be assignment for you. We are supposed to do these 2 questions because they look interesting. Two resistors, 1 kilo ohm and 2 kilo ohm are connected in parallel combination. Find the equivalent resistance of parallel combination. When this parallel combination is connected to 9 volt supply, by neglecting internal resistance,
कैलकुलेट करंट थ्रू ईच रजिस्टर? सिंपल क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। तो क्या दिया है हमको, हमको पहले रेजिस्टेंस की वैल्यू दी है 1 किलो ओम, मतलब 10^3 ओम। दूसरे की वैल्यू दी है 2 किलो ओम, मतलब 2 × 10^3 ओम। इनको पैरेलल में कनेक्ट किया है, फिर हमको फाइंड करने के लिए बोला है एक इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस इन पैरेलल 2। व्हेन इट इज कनेक्टेड टू 9 वोल्ट सप्लाई, मतलब जब हम ये पैरेलल कॉम्बिनेशन को 9 वोल्ट सप्लाई के साथ कनेक्ट करेंगे तो इंटरनल रेजिस्टेंस निगलेक्ट कर देना इसका सप्लाई का, है ना। तो फाइंड आउट व्हाट इज द करंट, मतलब थ्रू फर्स्ट एंड थ्रू सेकंड, क्योंकि अगर पता है पैरेलल कॉम्बिनेशन में जंक्शन पॉइंट पे करंट स्प्लिट होता है तो एक ब्रांच से I1 जाएगा, दूसरे से I2 करंट पास होगा। तो इट इज समथिंग लाइक दिस, ये ऐसा आएगा, दिस इज पैरेलल कॉम्बिनेशन R1 R2। यहां से करंट I1 जाएगा, यहां से करंट I2 जाने वाला है। तो आई जस्ट कीप दिस डायग्राम ओवर हियर। गुड, देन फॉर्मूलाज आई एम नॉट गोइंग टू राइट, आई एम डायरेक्टली गोइंग टू राइट सॉल्यूशन। आपको पता है दो रेजिस्टेंस जब पैरेलल में हो, ठीक है, अगर नहीं भी पता तो 1/R1 + 1/R2। तो उसको सिंपलीफाई जब करोगे ना तो R1 R2 / R1 + R2 ऐसा आता है, सिंपल है वो, राइट, सिंपल है, सिंपल है। तो दिस इज 1 और 2 किलो ओम, 1 × 2 मतलब 2, 10^3 और 10^3 = 6, नीचे 1 + 2 मतलब 3, 3 × 10^3, ऊपर मल्टीप्लिकेशन है, नीचे एडिशन, 2/3 = 0.66, राइट। तो ये आपका बचेगा 0.66 × 10^3 ओम, मतलब 0.66 किलो ओम, आ गया आंसर, ना तो ये आ गया आंसर। गुड, तो पहला क्वेश्चन सॉल्व, ठीक है, डायरेक्टली यू कैन डू, बट द थिंग इज आंसर अभी मैंने प्रिंट किया है, नहीं करता तो फिर आपको नॉर्मली पहले ओम में लिखना पड़ता है, फिर किलो ओम में लिखना पड़ता है। गुड, क्यों? क्योंकि इन सम कॉलेजेस दे विल डिडक्ट योर मार्क्स अदरवाइज, वो बोलेंगे नहीं यू हैव नॉट रिटन इट इन ओम और यू हैव नॉट रिटन इन किलो ओम, या फिर अपने यूनिट, आई डिडक्ट मार्क्स इफ यू डोंट राइट यूनिट्स, मुझे फर्क नहीं पड़ता आप ओहम में लिख रहे हो किलो में लिख रहे हो, लेकिन यू हैव टू ऑलवेज स्पेसिफाई यूनिट्स, क्योंकि व्हेन यू से ओ 0.66, क्या 0.66 मीटर सेकंड किलोमीटर व्हाट एंगस्ट्रॉम व्हाट एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, तो मुझे यूनिट चाहिए, फिर आप ओहम में लिखो किलो में लिखो आई डोंट केयर, पर साथ में यूनिट चाहिए। गुड, देन करंट कैसे निकल, हाउ डू यू फाइंड आउट करंट? आपको पता है कि पैरेलल कॉम्बिनेशन में वोल्टेज चेंज होता है, तो I1 विल बी V/R1 एंड I2 विल बी V/R2। तो ये इतना सिंपल है, नथिंग एट ऑल, V 9, R1 कितना है 1 किलो ओम, राइट, है ना, बराबर ना, 1 किलो ओम था ना, हाँ। तो V 9 वोल्ट है, V 9 वोल्ट है, नीचे किलो है मतलब 10^3 है, ऊपर जाके क्या होगा -3 होगा, मतलब 9 × 10^-3 एम्पियर आएगा, मतलब 9 mA आएगा, इसका मतलब यहाँ पे गलत दिया हुआ। गुड, दैट इज वाई टेल यू कि मुझे यूनिट चाहिए। सिमिलरली यहाँ पे भी V is 9 और ये 2 × 10^3, 9/2 = 4.5। आई एम सॉरी, आई नो आई एम यूजिंग स्पेस, सेविंग स्पेस, जरूरत नहीं है, मुझे पता है
बट आई वॉन्ट यू टू डू कैलकुलेशन फॉर योर सेल्फ एट होम, इसलिए करना पड़ता है मुझे। गुड, 4.5 मिली एम्पियर है क्या? है, ऊपर भी यहाँ पे गलत है। गुड, देन लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर। अ सिल्वर वायर हैज अ रेजिस्टेंस ऑफ 4.2 ओहम एट 27 डिग्री सेल्सियस। सिल्वर वायर का रेजिस्टेंस दिया है 4.2, 27 डिग्री मतलब रूम टेम्परेचर पे, राइट? सो गिवन रेजिस्टेंस एट 27 एंड रेजिस्टेंस 5.4 एट 100 डिग्री, डिटरमाइन द टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस। इजी है, T1 27 डिग्री, R1 4.2, T2 100, T2 100, R2 5.4, right? And you are supposed to find out temperature coefficient of resistance alpha. Formula you already know क्योंकि हमने mention किया था, alpha is R2 minus R1 upon R1 into T2 minus T1, delta T था ये formula. तो आपको मिल जाएगा अल्फा R2 इज 5.4 माइनस 4.2 अपॉन 4.2, 100 में से 27 गया 73, दिस इज 1.2 अपॉन 4.2 इंटू 73। ये कैलकुलेशन को करना पड़ेगा, 6/21 मतलब 3 का फैक्टर है, 2/7, 2/7 आपको मिलेगा 1.2 डिवाइडेड बाई 4.2 इंटू 73, 0.00391, मतलब 3.91 इंटू 10^-3 पर डिग्री सेल्सियस, राइट? गुड, सो वी आर डन विद दिस चैप्टर, सो वी विल स्टॉप हियर। एमसीक्यूज यू विल डू, दिस इज माय एक्सपेक्टेशन।